So this is chapter 2, physics, mathematical methods. Before this, whatever we learned was in the matter of magnitude that can be measured in terms of units, like for mass of objects we use kilograms, for liquids we used liters, for gas we could use cubic inches. But when we have to measure something that goes into a particular direction and is in the physical quantities that cannot be measured using the same scalars, then we call it as vector scalars. What do we call it? Vector scalars. Okay, continue. Scalars, physical quantities which can be completely described by their magnitude are called scalars. That is, they are specified by a number and a unit. For example, when we say that a given metal rod has a length 2 meter, it indicates that the rod is 2 times longer than a certain standard unit meter. Thus, the number 2 is the magnitude and meter is the length unit. Together, they give us a complete idea about the length of the rod. Thus, length is a scalar quantity. Similarly, mass, time, temperature, density, etc. are examples of scalars. Scalars can be added or subtracted by rules of simple algebra. So, before we go to vectors, let's understand scalars. Scalars are something which have the magnitude easily explained by something that are like a number. Like we know that there is a set measure. For example, if I tell you that this bench is 3 feet or 4 feet, then we know that this bench is 4 times of a standard measure called a feet. We all know that a feet would be approximately this much. So we can understand that what would be the measure, because we know the size of a particular feet, and then because it is a standard measurement, we can then multiply it by 4 and understand what is the particular length. This is very easy, that it allows us to measure objects like mass, time, temperature, density, and it can be added or subtracted by rules of simple algebra. Simple enough? Next. Vectors, physical quantities which need magnitude as well as direction for their complete description are called vectors. Examples of vectors are displacement, velocity, force, etc. A vector can be represented by a directed line, segment, or by an arrow. The length of the line segment brought to scale gives the magnitude of the vector. Example, displacement of a body from P to Q can be represented as P. Q here, the starting point P is called the tail, and the end point Q arrowhead is called the head of the vector. Symbolically, we write it as P A P Q. Symbolically, vectors are also represented by a single capital letter with an arrow above it. Example, X, A, etc. Magnitude of a vector, Ax, is written as mod Ax. Let us see a few examples of different types of vectors. So, physical quantities which need magnitude as well as direction for their complete description are called as vectors. So, you need to also understand the direction of the object. We cannot only understand the magnitude, we need to know the direction as well. So, what can be called as examples of vectors? Displacement, velocity, and force. Why the displacement, velocity, and force? Because we need to know which side is that force applied on. Right? Only then we can have a proper calculation done. Now, for example, if I tell you that we have a pendulum that is going from left to right, it is supposed to hit at a certain point, which is, let's say, horizontal, perpendicular to the surface. And I tell you that the amount of motion that happens from the back end will also happen on the front end. So, in order to calculate the motion, you need to know how much it's going in the back end. Only then you will be able to calculate how much it goes on the front end, right? You cannot just calculate from the center. ऐसा ऐसा pendulum भी नहीं चलेगा. वो वापस आएगा तभी जाएगा ना. समझ में आ रहा है? It has to come back. So you need to understand. So for example, if this point is Q, this point is P, and this point is R, the pendulum will go from Q to P to R to P to Q, and then we'll have R1, R2, R3, Q1, Q2, Q3, and then we'll know which point is it touching, and then we can easily calculate. So direction of a vector is very important in order to determine the distance that it is covering. So displacement, velocity, and force. You all understand displacement. What is displacement? The distance that is covered from one place to another, and it does not necessarily mean that you will not come back to that point. For example, if I tell you, I left from Manjali branch, I went to Badlapur now, and I came to Manjali branch. What is my displacement? Imagine the distance is 4 kilometers. What is my displacement? From here, I went to Badlapur now, and from Badlapur now, I came back here. What is my displacement? What is my displacement? Will I think, Prabhu?
Zero. I came back, no, Baba. I did not displace myself. The distance that I covered is 8 kilometers. But I did not displace. If I from here I went to Badlapur Gaon and then I went to, let's say, Payal branch, and Payal branch is 4 kilometers from here, then the displacement that happened is only 4 kilometers. But the distance that I covered is 4 plus 8, that is 12 kilometers. Understood? So they have represented how they write it. They write it as P for going towards Q. P is called the tail end and Q is called the head. It can also be written as PQ with a ray at the top, or it can be written just by a single letter denoting that vector, or it can be written within bars as well. Okay? Continue. A 0 vector, null vector. A vector having 0 magnitude with a particular direction, arbitrary, is called 0 vector. Symbolically, it is represented as 0 tail. First, velocity vector of a stationary particle is a 0 vector. Second, the acceleration vector of an object moving with uniform velocity is a 0 vector. The resultant vector. The resultant of two or more vectors is that single vector, which produces the same effect as produced by all the vectors together. See, तो पहला है जीरो वेक्टर यानी कि नल वेक्टर। नल वेक्टर क्या होता है? जिसका जीरो मैग्नीट्यूड है और एक पर्टिकुलर डायरेक्शन है, तो इसको हम कहते हैं जीरो विद एन रे एट द टॉप। तो किस चीज का होता है? वेलोसिटी वेक्टर ऑफ अ स्टेशनरी पार्टिकल। तुम अगर एक जगह पे खड़े हो और तुम्हारा वेलोसिटी क्या है? जीरो है, तो वो जीरो वेक्टर हो गया। हालांकि तुम किसी ना किसी तरह मुंह करके खड़े होगे ना, ऐसा तो नहीं ना कि पैर के नीचे सर डाला रहेगा, कहीं ना कहीं तो मुंह हो गई, तो उसको हम जीरो वेक्टर कहेंगे। एक्सेलरेशन वेक्टर ऑफ एन ऑब्जेक्ट मूविंग विद यूनिफॉर्म वेलोसिटी, ये बहुत अच्छा पॉइंट है। वेलोसिटी क्या होता है और एक्सेलरेशन क्या होता है? एक्सेलरेशन क्या होता है? ऐसे से सर ने पेटे मारे हैं, कुछ है वो तो वेलोसिटी है। एक्सेलरेशन क्या होता है? थिंक अजीत, जो मैं गया वो एक्सेलरेशन था। अब मैं 50 पे गाड़ी चलाया 5 किलोमीटर, अब मेरा वेलोसिटी क्या है? 50 किलोमीटर पर आवर। रास्ता खाली था, मैंने और एक्सेलरेट किया। Then the acceleration went from 50 to 100. अब मैं 100 की स्पीड पे गाड़ी चला रहा हूँ। फिर मैं 100 की स्पीड पे और गाड़ी चला, फिर मुझे हाईवे और अच्छा मिला, तो मैं 100 से 140 गया। 100 से जब 140 में जा रहा हूँ, तो उस टाइम पे मैं एक्सेलरेट हो रहा हूँ। The increment in velocity that happens during a period of time is called acceleration. The increment in velocity, यानी कि जब हमारी स्पीड बढ़ती है, उसको हम एक्सेलरेशन कहते हैं। जब ऑलरेडी एक यूनिफॉर्म स्पीड पे आ जाती, जब मैं 50 के प्लेटो पे था, या 0 के प्लेटो पे था, या 100 के प्लेटो पे था, या 140 के प्लेटो पे था, तो उस टाइम पे मेरा एक्सेलरेशन 0 है। क्यों? क्योंकि मैं एक्सेलरेट नहीं कर रहा हूं, मैं स्पीड मेंटेन कर रहा हूं। क्या कर रहा हूं? स्पीड मेंटेन कर रहा हूं। अगर मैं 50 से वापस नीचे आता तो मैं डी एक्सेलरेट करता। क्या करता? डी एक्सेलरेट, मतलब स्पीड में अपनी कम करता। बट अगर मैं वही स्पीड मेंटेन करता हूं, तो फिर एक्सेलरेशन वेक्टर उस टाइम पे जीरो हो जाता है, क्योंकि वेलोसिटी यूनिफॉर्म है। वेलोसिटी क्या है? यूनिफॉर्म है, यानी कि वेलोसिटी चेंज नहीं हो रही है। एक्सेलरेशन इज द चेंज इन वेलोसिटी व्हिच इंक्रीजेस ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम। अगर नीचे गिरेगा तो डिक्रीजेस ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, तो वो डी एक्सेलरेशन हो जाएगा। बड़े वाले इधर इधर। रिजल्टेंट वेक्टर क्या है? रिजल्टेंट वेक्टर टू और मोर वेक्टर्स का सिंगल वेक्टर होता है, जो कि सेम इफेक्ट निकालता है, जैसे कि सारे के सारे वेक्टर्स अपने आप में निकालते होंगे। ठीक है, आगे बढ़ो। नेगेटिव वेक्टर अपोजिट करता है। नेगेटिव वेक्टर अपोजिट वेक्टर इज अ वेक्टर ऑफ द सेम मैग्नीट्यूड बट अपोजिट इन डायरेक्शन टू दैट ऑफ द गिवन वेक्टर। इन फिगर 2.1 बी इज अ नेगेटिव वेक्टर टू ए। नेगेटिव वेक्टर क्या होता है? किसी भी गिवन वेक्टर का सेम मैग्नीट्यूड बट ऑपोजिट साइड में चलने वाला वेक्टर होता है। तो अभी समझो, फॉर एग्जांपल विनय इधर से भाग रहा है, और विनय भाग रहा है समझो लेट्स से 5 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से। हम विनय की कमर से एक रस्सी बांधते हैं और बॉल को भी भगाते हैं 5 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। दोनों सेम स्पीड में भाग रहे हैं। अब दोनों स्पीड सेम स्पीड में भाग रहे हैं, तो कुछ नहीं जाएगा, तो ये पॉजिटिव वेक्टर हो जाएगा इसका, और वह क्या हो जाएगा? नेगेटिव वेक्टर हो जाएगा। ठीक है ना? इक्वल वेक्टर। टू वेक्टर्स ए एंड बी रिप्रेजेंट
are said to be equal if and only if they have the same magnitude and direction. So if equal vectors are shown in figure 2.2. तो ये क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है कि अगर दो वेक्टर ए और बी जो सेम फिजिकल क्वांटिटी रखते हैं और एक ही मैग्नीट्यूड और एक ही डायरेक्शन की तरफ जाते हैं तभी उनको हम इक्वल वेक्टर कहते हैं। ठीक है, पोजीशन वेक्टर, ए वेक्टर व्हिच गिव्स द पोजीशन ऑफ अ पार्टिकल एट अ पॉइंट विद रिस्पेक्ट टू द ओरिजिन ऑफ अ चोजन कोऑर्डिनेट सिस्टम इज कॉल्ड द पोजीशन वेक्टर ऑफ द पार्टिकल। अब पोजीशन वेक्टर क्या होता है, एक ऐसा वेक्टर जो कि अपने किसी एक पार्टिकल का पोजीशन देता है और ओरिजिन से उसका डिस्टेंस अपने को बराबर कोऑर्डिनेट सिस्टम से बताता है तो उसको हम पोजीशन वेक्टर ऑफ द पार्टिकल कहते हैं। जैसे फिगर 2.3 में आप लोग देख सकते हो कि आर का जो ओपी का जो पोजीशन है वो उससे आर को वैल्यू हमको समझ में आ रही है कि पी से वो क्या डिस्टेंस के ऊपर है। ठीक है, अगर वो u i के पॉइंट पे है तो x अपॉन x, j के पॉइंट पे तो y अपॉन y और k के पॉइंट पे तो z अपॉन z के वैल्यू से हमें वो तीनों वैल्यू मिल सकते हैं। तो अभी आप लोग बोलोगे सर ये x अपॉन x, y अपॉन y और z अपॉन z क्या है, तो x एक्सिस में एक पॉइंट उसका x एक्सिस का जीरो होगा प्लस वो किस डायरेक्शन में होगा वहां से हमें उसका कोऑर्डिनेट मिलेगा, y में भी हमें वैसे ही कोऑर्डिनेट मिलेगा, z में भी हमें वैसे ही कोऑर्डिनेट मिलेंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। Multiplying a vector, ray p by a scalar quantity says s yields another vector, let us write ray 2 is equals to s ray 2. Ray 2 could be a vector whose direction is the same as that of ray p and magnitude is s times the magnitude of ray 2. तो किसी भी अगर वेक्टर p को हम स्केलर क्वांटिटी से मल्टीप्लाई करेंगे जैसे s तो उसे एक नया वेक्टर मिलेगा, क्यों ऑब्वियसली नया वेक्टर मिलेगा क्योंकि हमने एक अलग स्केलर क्वांटिटी से उसको मल्टीप्लाई कर दिया है। तो q का जो वेक्टर होगा वो उतने ही गुना बढ़ जाएगा जितना s n का मैग्नीट्यूड है। तो लेट्स अज्यूम कि हमें कोई वेक्टर है, अगर फॉर एग्जांपल मैं बोलता हूं कि ये लेट्स फॉर एग्जांपल तेजस के मास को अगर आप चार गुना मल्टीप्लाई करोगे तो फिर आपको एक्स वाई जेड बंदे का मास मिलता है, तो फिर हमको ऑटोमेटिकली उस ये दोनों के इक्विवेलेंट में 4 इनटू तेजस विल गिव यू दैट। ठीक है, एडिशन एंड सबट्रैक्शन ऑफ वेक्टर, एडिशन और सबट्रैक्शन ऑफ टू और मोर वेक्टर्स ऑफ द सेम टाइप दैट इज स्टैटिक सेम फिजिकल क्वांटिटी गिव्स राइज टू अ सिंगल वेक्टर सच दैट द इफेक्ट ऑफ द सिंगल वेक्टर इज द सेम एज द नेट इफेक्ट ऑफ द वेक्टर्स व्हिच हैव बीन एडेड और सबट्रैक्टेड। It is important to understand that only vectors of the same type describing same physical quantity can be added or subtracted. Example, force AF1 and force AF2 can be added to give the resultant force. AF is equal to AF1 plus AF2, but the force cannot be added to a velocity level. It is easy to find addition. ये क्या बोल रहा है कि एडिशन और सब्ट्रैक्शन जो है दो और मोर वेक्टर्स का हो सकता है अगर वो सेम टाइप का होगा, सेम फिजिकल क्वांटिटी दिखा रहा होगा और एक ही तरह का ये होगा। हमें एक चीज समझना बहुत जरूरी है कि ये सिर्फ तभी ऐड हो सकता है जब या तो वो फोर्स वेक्टर हो तो वो फोर्स वेक्टर के साथ ऐड कर सकते हो, वेलोसिटी वेक्टर तो वेलोसिटी वेक्टर के साथ ही आप ऐड कर सकते हो। ठीक है, different family.
रे एसी भी उसी तरफ जा रहा है, ए बी भी उसी तरफ जा रहा है, बी सी भी उसी तरफ जा रहा है, तो हमें ये समझ में आ रहा है कि ए बी प्लस बी सी भी ए सी बस वो एंड पॉइंट दोनों का क्या है कॉमन है, ए बी का एंड पॉइंट बी है और बी सी का स्टार्टिंग पॉइंट बी है, तो ए बी और बी बी सी का कॉमन हो गया और ए और सी जो है एंड पॉइंट ए सी के कॉमन हो जाते हैं, तो उस हिसाब से वो ऑटोमेटिकली बन जाएगा। ये भी क्या बोल रहा है, अगर इंडिविजुअल वेक्टर्स जो है वो एंटी पैरेलल है यानी कि ऑपोजिट डायरेक्शन में जाते हैं, उनका जो मैग्नीट्यूड होगा वो उनके वो उनका डिफरेंस होगा जो कि डायरेक्शन ऑफ द लार्जर वेक्टर के हिसाब से चल रहा है। तो अगर समझो ए सी एक तरफ है, ए बी भी उसी तरफ है लेकिन बी सी दूसरी तरफ है, तो ए सी का वैल्यू निकालने के लिए ए बी माइनस बी सी आपको करना पड़ेगा, तो आपको ऑटोमेटिकली ए सी का वैल्यू मिल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे आप दोनों देख लीजिए 2.4 ए बी है, जहाँ पर ए बी 5 है बी सी 7 है, तो दोनों को प्लस किया तो आपको ए सी 12 मिल जाता है। लेकिन अगर पैरेलल डिस्प्लेसमेंट है, ए बी देखो इस तरफ जा रहा है 11 से और बी सी जो है वो उल्टी तरफ जा रहा है 5 से, तो ए सी का वैल्यू जो है 11 माइनस 5 यानी कि 6 ऑटोमेटिकली बन जाएगा। क्यों? क्योंकि ए सी बी सी जो है वो दूसरी तरफ जा रहा है, सी की तरफ जा रहा है। तो अगर अभी देखो तुम लोग समझो, फॉर एग्जाम्पल ए से रो जा रहा है बी की तरफ बट बी से रो उल्टा जा रहा है सी की तरफ, तो ए और सी में वो वापस आ गया ना। अभी फॉर एग्जाम्पल मैं इधर से निकला और मैं गांव गया, गांव 4 किलोमीटर, और मैं वापस से गांव से निकल के आधे रास्ते पे आके रुक गया 2 किलोमीटर, तो अब मैं जहां रुका वहां से ये कितना है 2 किलोमीटर ना। बट अगर मैं इधर से गांव गया जो 4 किलोमीटर, गांव से और आगे गया 4 किलोमीटर, तो वहां से ये क्या होगा 8 किलोमीटर होगा, क्योंकि मैं उसी साइड उसी डायरेक्शन में आगे बढ़ रहा हूँ। जब मैं ऑपोजिट डायरेक्शन में आ गया तो उतना डिस्टेंस कम हो जाता है। सिंपल इनफ, ठीक है। आगे अभी अपने को क्या करना है, क्या बोल रही है, अगर कोई दो वेक्टर्स हैं जो कि सेम डायरेक्शन में भी नहीं जाते, ऑपोजिट डायरेक्शन में नहीं जाते, कुछ बलते ही डायरेक्शन में जाते हैं, तो इनको हमको कैलकुलेट करने के लिए क्या करना पड़ता है, ट्रायंगल लॉ ऑफ वेक्टर एडिशन फॉलो करना पड़ता है। कौन सा लॉ फॉलो करना पड़ता है? ट्रायंगल लॉ। चलो पढ़ो आगे क्या है। सेम फिजिकल क्वांटिटी डिस्क्राइब कर रहे हैं लेकिन उनका मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन जो है वो अलग अलग साइड से है, तो ट्रायंगल बन जाता है। इसमें हम क्या करते हैं कि हम एक थर्ड साइड बनाते हैं और वो ऑपोजिट सेंस में बनाते हैं। जैसे कि समझो फॉर एग्जांपल तेजस यहाँ बैठा, समझो इमेजिन करो तेजस से एक वेक्टर जो है वो विनय की तरफ जा रहा है और विनय से जो एक वेक्टर है वो भलते की तरफ जा रहा है, तो हम एक तीसरा वेक्टर बनाएंगे जो तेजस के स्टार्टिंग पॉइंट और विनय के एंडिंग पॉइंट को जोड़ता है। हाँ, तेजस यहाँ पे एक वेक्टर है जो विनय की तरफ यहाँ से जा रहा है, तो हमने ये कैलकुलेट कर लिया तेजस की तरफ से डिस्प्लेसमेंट हो रहा है विनय की तरफ और विनय की तरफ से डिस्प्लेसमेंट कोई गलती की तरफ हो रहा है, तो हम वहाँ से यहाँ तक का एक पॉइंट को कनेक्ट करेंगे और एक ट्रायंगल बना लेंगे। तो अगर ये देखो 2.5 ये देखो, रे ए जो है वो समझो विनय से इस तरफ जा रहा है और रे बी जो है वो कहीं यहाँ से उस तरफ चला जा रहा है, तो अगर हमें रे सी बनाना है, रिजल्टेंट वेक्टर बनाना है जो इन दोनों के एडिशन से बनता है, तो हम यहाँ से विनय के यहाँ से वहाँ तक यानी कि विनय के स्टार्टिंग पॉइंट से लेकर के तेजस के एंडिंग पॉइंट तक उसको ऐड करेंगे। कुछ काम है, पॉज़ ट्रायंगल ऑफ़ रेट बी एंड रेट क्यू, रेट बी प्लस रेट क्यू इज़ इक्वल्स टू रेट आर।
अगर हम ट्रायंगल लॉ दिखाते हैं तो वेक्टर एडिशन जो है वो कम्यूटेटिव हो जाता है। इसका मतलब क्या है कि अगर दो वेक्टर्स हैं, वेक्टर पी है और वेक्टर क्यू है, तो इन दोनों वेक्टर्स के लिए पी प्लस क्यू विल बी इक्वल टू क्यू प्लस पी। ये कैसे समझ में आता है, ये जो 2.6a है ये बता रहा है कि p plus q is equal to r which is equal to ob, also q plus p is equal to r which is equal to ob, that means q plus p plus q is equal to q plus p। ठीक है, ये अपना resultant vector show कर रहा है, हमें sorry commutative law of vectors show कर रहा है। ठीक है, आगे पढ़ो। p vector addition is associative to CA, if ray a, ray b and ray c are three vectors, then ray a plus ray b तो वो भी रेसी के इक्वल होगा, और उसी तरह से ए प्लस बी और सी का एडिशन होगा वो भी उसके ही इक्विवेलेंट होगा, ऑब्वियसली दैट्स ओके। तो एसोसिएटिव लॉ जो है वो इजीली हम दो ट्रायंगल बना के एज पर 2.6 भी इजीली प्रूव कर सकते हैं। चले अभी एग्जाम्पल देखेंगे। एग्जाम्पल 2.1, वेक्टर्स एक्सप्रेस वेक्टर ए सी इन टर्म्स ऑफ वेक्टर्स ए बी एंड सी बी। ठीक है, तो एडिशन ऑफ वेक्टर लॉ के हिसाब से ए सी प्लस सी बी इज इक्वल टू ए बी, विच मीन्स ए सी इज इक्वल टू ए बी माइनस सी बी, ऑटोमेटिकली हो जाता है, बेसिक मैथमेटिक्स, ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है। 2.2 क्या बोलता है, फ्रॉम द फॉलोइंग फिगर डिटरमाइन द रिजल्टेंट ऑफ फोर फोर्सेस ए वन ए टू ए थ्री एंड ए फोर। तो अब ये ट्रायंगल तो है नहीं, इसके लिए हम OB बनाएंगे तो हमको ट्रायंगल OAB मिल जाएगा। अब OB is equal to OA plus AB बराबर, यानी कि A1 plus A2, और OC को भी अगर हम जॉइन करेंगे तो हमें दूसरा ट्रायंगल मिल जाएगा ODC, जहां पे OC is equal to OB plus BC हो जाएगा। इसका मतलब A1 plus A2 plus A3, और इन तीनों के को हम एक साथ ये करेंगे तो OD जो है वो चारों फैक्टर्स का रिप्रेजेंटेटिव हो जाएगा, यानी OD is equal to A5, यानी कि OC plus CD is equal to A1 plus A2 plus A3 plus A4। सिंपल इनफ, नहीं समझा? देखो ट्रायंगल का वही कम्यूटेटिव लॉ ही ये लोग फॉलो कर रहे हैं और कोई लॉ फॉलो नहीं कर रहे। अगर OA प्लस OB AB करेंगे तो OB मिलेगा, उसी तरह OD प्लस OC करेंगे OD प्लस DC करेंगे तो OC मिलेगा, और उसी तरह OC प्लस CB करेंगे तो OB मिलेगा। जो बड़ा वाला है वो दोनों किसके रिजल्टेंट होगा, क्योंकि मैंने अभी तुमको बताया एक के स्टार्ट पॉइंट से दूसरे के एंड पॉइंट के बीच के डिस्टेंस को अगर ऐड करेंगे तो ऑटोमेटिकली हमें तीसरे का ये मिल जाएगा। ठीक है, चलो आगे करेंगे। लॉ ऑफ पैरेललोग्राम ऑफ वेक्टर्स, पढ़ो। अनदर ज्योमेट्रिकल मेथड ऑफ एडिंग टू वेक्टर्स इज कॉल्ड पैरेललोग्राम। लॉ ऑफ वेक्टर एडिशन इज स्टेटेड एज फॉलोस, इफ टू वेक्टर्स ऑफ द सेम टाइप ओरिजिनेटिंग फ्रॉम द सेम पॉइंट टेल्स एट द सेम पॉइंट आर रिप्रेजेंटेड इन मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन दो ट्रायंगल बन जाते हैं। ठीक है, उसी को इन लोगों ने प्रूव किया है पाइथागोरस थ्योरम यूज करके, और फिर उसके बाद उसके ऊपर टैन थीटा और साइन थीटा का वैल्यूज डाल के। तो ठीक है, दैट्स ओके, इसका कोई पॉइंट नहीं है, चलेगा। एक और एग्जांपल दिया हुआ है, वहां पे तुमको इन्होंने रिजल्टेंट वेलोसिटी पूछा है जो टैन के साथ आप आराम से कैलकुलेट कर सकते हो। ठीक है, वो एग्जाम्पल हम लोग लिखेंगे बाद में, पोनीटेल एग्जाम्पल लिख देना, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, रेजोल्यूशन ऑफ वेक्टर्स, हां रेजोल्यूशन ऑफ वेक्टर्स मतलब क्या होता है? तो रेजोल्यूशन ऑफ वेक्टर क्या कहता है, एक वेक्टर को आप लिख सकते हो दो या ज्यादा वेक्टर्स के सम के साथ अगर उसका डायरेक्शन सेम है या उसका डायरेक्शन फिक्स है तो भी लिख सकते हो।
बट जब आप किसी वेक्टर को स्प्लिट करते हो अलग अलग कंपोनेंट्स में तो उसको हम रेजोल्यूशन ऑफ वेक्टर कहते हैं। ये जो है अलग अलग एंगल्स पे मिल सकता है, बट अगर वो एंगल्स परपेंडिकुलर हो जाते तो उसको रेक्टेंगुलर कंपोनेंट कहा जाता है। ठीक है, तो इससे क्या समझ में आता है, समझो एक वेक्टर है जो लेट्स से आर है और वो ओसी पॉइंट्स को कनेक्ट करता है, तो अगर हम वहाँ से सी से परपेंडिकुलर क्रिएट करते हैं एक्स एक्सिस पे जो कि वाई पे हो और वाई एक्सिस पे जो कि बी पे हो, तो फिर हमें ऑटोमेटिकली दोनों के जो रेजोल्यूशन है उसको ऐड करने के बाद उनकी वैल्यूज मिल जाते हैं, और जो भी फिर वो एंगल क्रिएट करते हैं उससे हमें समझ में आता है कि आर ऑफ वाई इज इक्वल टू आर साइन थीटा, और उससे हम और आगे क्रॉस सॉल्व करते हैं तो हमें मालूम पड़ता है कि थीटा इज इक्वल टू टैन थीटा इज इक्वल टू आर वाई अपॉन आर एक्स। अगर वो दोनों इक्वल हो जाते हैं तो फिर ऑटोमेटिकली ए एक्स इक्वल टू बी एक्स, ए वाई इक्वल टू बी वाई, ए जेड इज इक्वल टू बी जेड भी ऑटोमेटिकली वहाँ से समझ में आ जाता है। तो यानी कि अगर दो वेक्टर इक्वल है तो उसके करस्पॉन्डिंग कंपोनेंट्स भी उसी की तरह इक्वल ही होंगे। यहाँ पे आपको एक चीज समझना बहुत जरूरी है कि जो डिग्री क्रिएट कर रहा है कंपोनेंट उसको कैलकुलेट करने के लिए हम साइन थीटा कॉस थीटा टैन थीटा यूज करते हैं, तो हमारे बेसिक फॉर्मूला जो हमें पहले पढ़े तो याद होने चाहिए। ठीक है, मल्टीप्लिकेशन ऑफ वेक्टर्स पढ़िए। तो हमने ये देखा कि दो वेक्टर्स जो सेम टाइप के हैं उनको ऐड और सब्ट्रैक्ट करके रिजल्टेंट वेक्टर्स मिल सकता है, बट जब हम उसको मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें एक नई क्वांटिटी मिल सकती है जो कि या तो स्केलर होगी या तो वेक्टर होगी। अगर दो स्केलर मल्टीप्लाई होते हैं तो स्केलर मिलता है, एक स्केलर और एक वेक्टर मल्टीप्लाई होता है तो वेक्टर ही मिलता है। ठीक है, पढ़े आगे। तो स्केलर प्रोडक्ट या डॉट प्रोडक्ट दो नॉन जीरो वेक्टर्स के थ्रू होता है, जहां पे प्रोडक्ट ऑफ मैग्नेटाइट ऑफ प्रोडक्ट ऑफ मैग्नीट्यूड्स ऑफ द टू वेक्टर्स और वो का जो कोसाइन और एंगल थीटा होता है वही दोनों टाइम वेक्टर्स के बीच में बनता है। तो p इनटू q इज इक्वल टू pq इनटू cos थीटा, जहां पे थीटा जो है वो एंगल है जो p और q के बीच में है, तो ये cos थीटा के वैल्यू से ही इसको फाइंड किया जाता है। ठीक है, वेक्टर प्रोडक्ट एक्सप्लेन करो, ये पूरा जो कैलकुलेशन जो हम करेंगे तब करेंगे। वेक्टर प्रोडक्ट क्रॉस प्रोडक्ट, द वेक्टर प्रोडक्ट और क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर्स रे पी एंड रे क्यू इज अ वेक्टर व्हिच मैग्नीट्यूड इज इक्वल टू द प्रोडक्ट ऑफ मैग्नीट्यूड्स ऑफ द टू वेक्टर्स एंड साइन पी ऑफ द स्मॉलर एंगल थीटा बिटवीन द टू वेक्टर्स। द डायरेक्शन ऑफ द प्रोडक्ट वेक्टर इज गिवन बाय यू आर व्हिच इज अ यूनिट वेक्टर परपेंडिकुलर टू द प्लेन कंटेनिंग द टू वेक्टर्स एंड इज गिवन बाय द राइट हैंड तो ये वेक्टर प्रोडक्ट जो दो प्रोडक्ट का क्रॉस होता है उसका मैग्नीट्यूड जो है वो इक्वल होता है प्रोडक्ट ऑफ मैग्नीट्यूड्स ऑफ द टू वेक्टर्स एंड साइन ऑफ द स्मॉलर एंगल, यानी कि जैसे कि स्केलर प्रोडक्ट में कोसाइन निकालते हैं वैसे इसमें साइन निकालते हैं और उसको यू से हम कैलकुलेट करते हैं और उसके लिए फॉलो करते हैं राइट हैंड स्क्रू रूल। तो राइट हैंड स्क्रू रूल के हिसाब से अगर ये डायरेक्शन है तो ये ऑटोमेटिकली उसके एंगल्स हो जाते हैं, जिस तरह का डायरेक्शन होगा उस तरह का वो मूवमेंट होता जाएगा। ठीक है, इसके बाद जो है एरिया ऑफ पैरेललोग्राम ऑफ वेक्टर है और इंट्रोडक्शन टू कैलकुलस है जो हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे, क्योंकि कैलकुलस थोड़ा डिफिकल्ट है थोड़ा आपको समझाना पड़ेगा, तो वो चीज़ के लिए हम लोग उसको थोड़ा टाइम देंगे। अभी तक जो हुआ है उसके ऊपर के सारे क्वेश्चंस एक्सरसाइज में जो भी है वो आप लोग